السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. الحمد لله الذي خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. الحمد لله الذي لا نقصي ثناء عليه وهو كما أثنيت على نفسي. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وقال الله سبحانه وتعالى: من كان يريد حرث الآخرة نزل له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب. وقال تعالى: وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو فإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاؤون وخير خطائين التوابون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كما لا ذنب له. وكما قال عليه الصلاة والسلام: مروا احترم هي الرسول الله رب العزة ساري كائنات کا خالق ہے مالک ہے رازق ہے ساری کی ساری قدرتوں کا مالک وہ اللہ ہے. اما ان القدرت للہ جميعا، ساری کی ساری قدرتوں کا مالک وہ اللہ ہے. ان الامر كله للہ، ساری کی سارے حکموں کا مالک وہ اللہ ہے. ان القوة للہ جميعا، ساری کی ساری طاقتوں کا مالک وہ اللہ ہے. لہو ملک السماوات وما فی الارض، فرمایا زمین آسمان میں جتنی بھی چیزیں ہیں سب کے اوپر اس رب العالمین کی بادشاہی ہے. وہ العزیز الحکیم، اور وہ اللہ جو ہے زبردست حکمت والا ہے. اور فرمایا: الا یعلم من خلق، خبردار جس رب نے مخلوق کو پیدا کیا. وہ اللطیف الخبیر، اور اللہ جو ہے بڑی بہن خبر رکھنے والا ہے. بڑی بہن خبر رکھنے والا ہے تو بڑی بہن خبر کیسے رکھنے والا ہے؟ فرمایا: زمین کے اندر جتنی چیزیں چھپی ہوئی ہیں، جتنی چیزیں ہیں، کیڑے ہیں، مکوڑے ہیں، جتنی مخلوقات ہیں، سب کو وہ اللہ جانتا ہے. سمندروں کے اندر جتنی مخلوق، سب کو رب العالمین جانتا ہے. اور دریاؤں کے اندر جتنی مخلوق، سب کو رب العالمین جانتا ہے. اور صحراؤں میں جتنی مخلوق، سب کو رب العالمین جانتا ہے. اور سمندروں میں جتنی مخلوق، سب کو رب العالمین جانتا ہے. اور جنگلوں میں جتنی مخلوق، سب کو رب العالمین جانتا ہے. اور آسمانوں میں جتنی مخلوق، سب کو رب العالمین جانتا ہے. اور انسانوں میں جتنی مخلوق، سب کو اللہ جانتا ہے. اور فرمایا: جنگلوں میں جتنی مخلوق، سب کو اللہ جانتا ہے.
और जिन्नात जितनी मखलूक सबको अल्लाह जानता है। फरमाया उसकी नजर इतनी तेज है, इतनी वसीह है। फरमाया इन्नहु अलीमुन बिज़ाति सुदूर, वो अल्लाह जो है तुम्हारे दिल के छुपे राजों को भी जानता है। वो अल्लाह जो है तेरे दिमाग में जो कुछ सोचा वो अल्लाह उसको जानता है। वो अल्लाह जो है तेरे दिल में जो कुछ पैदा हो रहा है वो अल्लाह उसको भी जानता है। और अल्लाह तेरी हर बात को जानता है, जो राज तेरे अंदर ढके हुए हैं, छुपे हुए हैं, अल्लाह उसको जानता है। अल्लाह फरमाया यअलमु खाइनतल अय्युन, अल्लाह तेरी आंखों की खयानत को जानता है। वमा तुख्फी सुदूर, और जो कुछ तुम दिलों में छुपाते हो अल्लाह उसको जानता है। और जो तुम जुबान से बोलते हो अल्लाह तुम्हारे बोल भी जानता है। और जो तुम कानों से सुनते हो, अच्छा सुनते हो या बुरा सुनते हो, अल्लाह उसको भी जानता है। और तुम्हारी जुबान जो है ये अच्छा बोलती है या बुरा बोलती है तो रब्बुल आलमीन उसको जानता है। अगर तेरे हाथ जो है ये अच्छे अमल करते हैं या बुरे करते हैं तो अल्लाह उसको जानता है। अगर तेरे पाँव जो है उसके रास्ते के ऊपर चलते हैं या उसकी नाफरमानी में चलते हैं तो अल्लाह उसको भी जानता है। फरमाया कोई चीज उससे पूछीदा नहीं है, सारे का सारा निजाम जो सिर्फ रब्बुल आलमीन अकेले तन्हे तन्हा किसी की मुशावरत के बगैर और किसी की जो है फरमाया इजाजत के बगैर उस रब्बुल आलमीन ने अकेले सारे के सारे निजाम को खड़ा किया। जैसे उस मालिक ने इसको खड़ा करने में किसी से मदद नहीं मांगी और ना किसी से पूछा है और ना किसी से मदद को मांगा है, तो उसी रब्बुल आलमीन ने इस निजाम को जो है अपनी कुदरत से बनाया और सारे निजाम को अपनी कुदरत से खड़ा कर दिया है। तो उसके निजाम में तो रब्बुल आलमीन की ऐसी कुदरत मौजूद है कि जमीन को देखो तो उस रब्बुल आलमीन की कुदरत नजर आ रही है, दरियाओं को देखो तो उस मालिक की जो है कुदरत नजर आ रही है, और अगर समुद्रों को देखा जाए तो उस रब्बुल आलमीन की कुदरतों के नजारे हैं, अगर पहाड़ों को देखा जाए तो उस वाले की कुदरत के नजारे हैं। फरमाया कि अगर जंगलों को देखा जाए तो उस वाले की कुदरत के नजारे हैं, अगर जंगलों की मखलूकात को देखा जाए तो उस रब्बुल आलमीन की कुदरत के नजारे हैं, अगर इंसान को देखा जाए तो उस वाले की कुदरतों के नजारे हैं, अगर पानी के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरतों के नजारे हैं, अगर दरख्तों के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरत के नजारे हैं। और फरमाया कि अगर जमीन के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरतों के नजारे हैं, अगर सूरज के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरत के नजारे हैं, अगर चांद के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरत के नजारे हैं, अगर सितारों के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरत के नजारे हैं। फरमाया अगर इंसान के हर हर आज़ू आँख के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरत के नजारे हैं, कानों के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरत के नजारे हैं, और फरमाया दिल के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरत के नजारे हैं, फिर जुबान के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरत के नजारे हैं, हाथों के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरत के नजारे हैं, अगर पाँव के ऊपर गौर किया जाए तो उस मालिक की कुदरत के नजारे हैं। जो दुनिया में जो कुछ नजर आ रहा है जिसको भी देखा जाए तो उस मालिक की कुदरत के नजारे हैं। तो रब्बुल आलमीन इतनी बड़ी कुदरत का मालिक है, उस सारी कायनात वो मालिक है, बाकी सारी कायनात जो है मखलूक है और वो राजक है, बाकी सारी कायनात जो है वो मरजूक है और वो जाबिर है, बाकी सारी कायनात जो है वो मजबूर है, वो मालिक है, बाकी सारी कायनात ममलूक है। जितनी भी उसने मखलूकात पैदा की सारी की सारी उस रब्बुल आलमीन की वहदानियत को बयान कर रही है। फरमाया जमीन जो है उसकी तस्वीर को बयान करती है, आसमान उस रब्बुल आलमीन की तस्वीर को बयान करते हैं, दरिया उसकी तस्वीर को बयान करते हैं, समंदर उसकी तस्वीर को बयान करते हैं, दरख्त उसकी तस्वीर को बयान करते हैं, परिंदे उसकी तस्वीर को बयान करते हैं। फरमाया सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध, जो कुछ जमीन और आसमानों में है जितनी इसके अंदर चीजें हैं सब जो है उस रब्बुल आलमीन की तस्वीर को बयान कर रही हैं। वह अजीजुल हकीम,
बेशक अल्लाह तो हर चीज के ऊपर कुदरत रखने वाला है। अल्लाह हर चीज के ऊपर तो कुदरत रखने वाला है। यूरिजु लैल फिल नहार व यूरिजु नहार फिल लैल, फरमाया दिन को जो है रात में दाखिल, दिन को जो है रात में दाखिल और रात को दिन में दाखिल। यूरिजु लैल, फरमाया दाखिल करता है दिन रात को, फिर नहार दिन में, यूरिजु नहार और दाखिल करता है दिन को, फिर लैल रात में। يخرج الحي من الميت اور نکالتا ہے زندہ کو مردہ سے، ويخرج الميت من الحي اور نکالتا ہے مردہ کو زندہ سے۔ انك على كل شيء قدير، بے شک اللہ جو ہے تو ہر چیز کے اوپر قدرت رکھنے والا ہے۔ اور مرغی جو ہے وہ زندہ ہے، اس کے اندر انڈا جو نکلتا ہے وہ جو مردہ ہے، پھر اس مردے انڈے سے اور برع العالمین چوزے کو نکالتا ہے اور وہ جو ہے وہ زندہ ہے۔ پھر وہ جب زندہ بہر آیا تو اس مالک نے اس کو اتنی عقل دی کہ وہ اپنی پہلا اس کا دل ہے اور اپنی ماں کے ساتھ وہ کھا رہا ہے۔ چونچ سے چھوٹی چونچ ہے، ابھی اس کی تھوڑا سا دانہ جو ہے وہ اس کو کھا رہا ہے، لیکن اگر بلی آتی ہے تو اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ میری دشمن ہے۔ تو وہ چھوٹا بچہ جو ابھی انڈے سے نکلا ہے تو ماں کی طرف بھاگتا ہے، تو اس کو کس نے یہ عقل بخشی کہ ابھی یہ جو ہے پیدا ہوا ہے، تو اس کو یہ بھی پتہ لگ گیا کہ یہ بلی جو ہے جو مجھے کھائے گی اور یہ میری دشمن ہے، اور وہ اپنی ماں کے پاس بھاگتا ہے۔ تو رب العالمین ایسے قدرتوں کا مالک ہے جس نے چھوٹے سے چوزے کو عقل بخشی کہ یہ جو ہے تیری دشمن ہے، تم نے اس سے اپنی احتیاط کرنی ہے اور اس سے دور بھاگنا ہے۔ تو یہ سارے کا سارا نظام چلانے والی وہ اللہ کی ذات ہے، جو کسی اسباب کا محتاج نہیں، جو کسی چیزوں کا محتاج نہیں، وہ بغیر اسباب کے بھی کام کر سکتا ہے، وہ کسی اس کو کسی سبب کی ضرورت نہیں ہے، وہ بغیر سبب کے بھی جو ہے مخلوق کو بھی بنا سکتا ہے، اور کوئی سبب نہ ہو۔ پھر فرمایا کہ ہاں ہم ایسا بھی کر سکتے ہیں، تو تمہیں جو ہے یہاں سے ختم کر دیں، ساری قوم کو ختم کر دیں، اڑا دیں، پوری ساری کائنات ختم ہو جائے۔ پھر رب العالمین فرما رہے ہیں پھر جو ہے ہم اور پیدائش لے کر آئیں تو ہم اس کے اوپر بھی قادر ہیں۔ تو رب العالمین ہر چیز کے اوپر قدرت رکھتا ہے، ہر چیز کے اوپر قدرت رکھتا ہے۔ فرمایا سارے کے سارے نظام کو اس مالک نے فی ستۃ ایام 6 دنوں میں پیدا کیا، 6 دنوں میں جو ہے ان کو کھڑا کر دیا۔ تو مستوا علی العرش، پھر اس رب العالمین کی ذات جو ہے عرش کے اوپر جا کے بیٹھ گئی، تو سارا نظام اس کے ماتحت ہے۔ تو وہ ایسا یعنی کہ قدرت والا ہے، فرمایا لا تأخذه سنة ولا نوم، اس رب العالمین کو نہ نیند آتی ہے نہ اسے عمر دی ہے۔ تو اپنی قدرت سے سارے کے سارے نظام کو چلا رہا ہے، جیسے یہ نظام جو ہے کچھ بھی نہیں تھا، اس مالک نے اس کو بنایا۔ اب اسی طرح یہ نظام جو ہے چلنے میں اس اللہ کے حکم کا محتاج ہے، جیسے زمین نہیں تھی تو اللہ نے اسے بنایا، اب یہ زمین جو ہے یہاں رہنے میں اور فرمایا کہ حرکت کرنے میں اس رب العالمین کی محتاج ہے۔ جس طرح یہ دریا نہیں تھے تو اللہ نے ان کو بنایا، تو اسی طرح یہ دریا چلنے میں اس اللہ کے حکم کے محتاج ہیں۔ جس طرح سمندروں کا نظام نہیں تھا تو رب العالمین نے اس کو نظام کو بنایا، تو اسی طرح یہ سارے کا سارا نظام جو ہے چلنے میں اس رب العالمین کے حکم کا محتاج ہے۔ جس طرح جنگلات اور یہاں مخلوق نہیں تھی اللہ نے پیدا کیا، تو اسی طرح یہ ساری کی ساری مخلوق جو ہے چلنے پھرنے اس اللہ کے حکم کی محتاج ہے۔ جس طرح آسمان نہیں تھا تو اس رب العالمین نے 7 آسمانوں کو بنایا کہ جعلنا فوقکم سبعا شدادا، میں نے تمہارے اوپر 7 آسمان مضبوط کھڑے کر دیے، مضبوط کھڑے کر دیے۔ تو جیسے اس رب العالمین نے اس کو جو ہے
मजबूत किया है, तो अल्लाह के हुक्म से ये खड़े हुए हैं। फरमाया एक दिन ऐसा आएगा तो जब अल्लाह उनको हुक्म करेगा तो फुतिहत अस्समाउ फकानत अबवाबा कि आसमान खोल दिए जाएंगे और दरवाजे दरवाजे हो जाएंगे, निजाम दरहम बरहम हो जाएगा। इसी तरह जैसे बनाया वैसे खत्म की वही जात करेगी। फरमाया कि और रब्बुल आलमीन ऐसे कुदरत वाली जात है जैसे चांद नहीं था, अब उनकी कुदरत से चांद के निजाम को बनाया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे कुदरत वाली जात है जैसे सूरज का निजाम नहीं था, तो उस मालिक ने सूरज के निजाम को जो है बनाया। तो रब्बुल आलमीन ऐसी कुदरत वाली जात है जैसे सितारे नहीं थे, तो उस मालिक ने सितारों के निजाम को बनाया। तो रब्बुल आलमीन ऐसी कुदरत वाली जात है इंसान नहीं थे, तो इंसान को अपनी कुदरत से बनाया। तो मालिक ऐसे कुदरत वाली जात है जैसे जिन्नात नहीं थे, तो उस मालिक ने जिन्नात के निजाम को बनाया। पर मैं खलक अल इंसान मिन सलसालिन अल फखार, खलक अल इंसान मिन सलसालिन अल फखार, कि इंसान को जो है खनखनाती मट्टी से बनाया, ठीकरी मट्टी से बनाया। तो खलक अल जान मिन मारिज मिन नार, फरमाया और जो है जिन्नात को हमने आग के शोले से पैदा किया। तो ये रब्बुल आलमीन की ये मखलूक है। फरमाया फिर इन मखदून मखलूक के दिन जो रब्बुल आलमीन ने क्या काम लगाया कि वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, हमने जिन और जो है इंसानों को सिर्फ पैदा जो किया है रब्बुल आलमीन फरमाया मैंने अपनी बंदगी के लिए पैदा किया है, मैंने अपनी इबादत के लिए पैदा किया है कि तुम मेरी सारी की सारी मखलूक हो। फरमाया मैं तुम्हारा रब हूँ, मैं तुम्हारा रब हूँ और मैंने तुम्हें बनाया है, मैंने तुम्हें पैदा किया है, तो इसीलिए तुम जो है अपने आप को मेरे सुपुर्द करो या मेरे हुक्म के मुताबिक चलो। तो फरमाया रब्बुल आलमीन ने जैसा मैं चाहूँ वैसा तुम काम करो, और जिस काम को मैं हुक्म करूँ उसको उसके ऊपर जो है चलो, और जिस फरमाया मैं रोक लूँ उससे रुक जाओ, और जिस तक तुम्हें मेरा हबीब हुक्म करे तो उसके मुताबिक जिंदगी को गुजारना है, जिससे वहाँ रोका तो उससे रुकना है। तो रब्बुल आलमीन ने फरमाया इंसान तुझे जो है मैंने अपनी बंदगी के लिए बनाया है और अपनी परवरिश के लिए बनाया है और अपने मुझे राजी करने के लिए मैंने तुझे बनाया है, और तुझे फिर ये भी फरमाया कि थोड़ी मुद्दत के लिए तुम्हें भेजा गया है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात, फरमाया उस रब्बुल आलमीन ने जिंदगी और मौत को इसलिए बनाया है कि लिनबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि हम जो है तुम्हें आजमाएंगे, तुम्हें आजमाएंगे कि तुम में से कौन अच्छे अमल करके आता है और कौन बुरे अमल करके उस रब्बुल आलमीन के पास पहुंचता है। तो रब्बुल आलमीन बड़ी बड़ी कुदरतों का मालिक है। फरमाया कि सारे निजाम को उस रब्बुल आलमीन ने अपनी कुदरत से बनाया है, और सारा निजाम चलने में उसके हुक्म का मोहताज है, जमीन हरकत करने में उस रब्बुल आलमीन के हुक्म की मोहताज, और दरिया चलने में उसके हुक्म के मोहताज, समंदर चलने में उसके हुक्म के मोहताज, हवा चलने में उसके हुक्म के मोहताज, और पहाड़ हिलने में उसके हुक्म के मोहताज, जमीन हिलने में उसके हुक्म के मोहताज, और जो है बादल बरसने में उसके हुक्म के मोहताज, हवा चलने में उसके हुक्म के मोहताज, सूरज रोशनी देने में उसके हुक्म के मोहताज, चांद रोशनी देने में उसके हुक्म के मोहताज, सितारे रोशनी देने में उसके हुक्म के मोहताज, और सर में रात आने में उसके हुक्म के मोहताज, और दिन आने में उसके हुक्म के मोहताज, और ठंडा मौसम आने में उसके हुक्म के मोहताज, और गर्म आने में उसके हुक्म के मोहताज, और फरमाया अच्छे हालात रहे तो उसके हुक्म के मोहताज, बुरे हालात भी उसके हुक्म के मोहताज, इज्जत उसके हुक्म से, जिल्लत उसके हुक्म से, जिंदगी उसके हुक्म से, और उसके हुक्म से, और राहत उसके हुक्म से, सुकून उसके हुक्म से, फरमाया कि जिंदगी उसके हुक्म से, और मौत उसके हुक्म से, बीमारी उसके हुक्म से, शिफा उसके हुक्म से। रब्बुल आलमीन जिसको इज्जत देना चाहे तो कोई उसे जलील नहीं कर सकता, जिसको जलील करना चाहे कोई उसे इज्जत नहीं दे सकता, और जिसको मौत देना चाहे कोई उसको जिंदगी नहीं दे सकता, जिसको जिंदगी देना चाहे कोई उसे मौत नहीं दे सकता, जिसके बाद सोने का फैसला करे कोई उसे सुकून ला के नहीं दे सकता, और जिसको जो है सुकून देना चाहे कोई सब बदल सको ही नहीं दे सकता, और फरमाया जिसके लिए रब्बुल आलमीन रिज़्क का फैसला करे ये उसको रिज़्क छीन नहीं सकता, उसको छीन ले कोई उसको दे नहीं सकता, और मैं जिसको सीखा देना चाहे कोई उसको बीमारी नहीं दे सकता, और जिसको बीमारी देना चाहे तो कोई उसको सीखत नहीं दे सकता, तो सारे के सारे हुक्मों का मालिक वो अल्लाह है। फरमाया इन्नल अम्र कुल्लहू लिल्लाह, सारे के सारे हुक्मों का मालिक वो अल्लाह है, वो अल्लाह ऐसी कुदरत वाली जात। फरमाया सारी कायनात के ऊपर उसकी हुकूमत है, सारी कायनात के ऊपर उसका राज है, सारी कायनात के ऊपर उसकी शहनशाही है। ये क्या लोग हैं, इससे इतने बड़े बड़े लोगों को अल्लाह पाक ने हासिल कर दिया। फरमाया ऐसी बड़ी बड़ी कौमें आई, 60 साल लंबे 10 साल चौड़े, रब्बुल आलमीन की नाफरमानी करते थे, कहते थे फअन्ना अशद्दु मिन्ना कुव्वतन, हम बड़े ताकतवर हैं,
हम बड़े ताकतवर हैं, तो अल्लाह पाक ने हमको मसल गिरा दिया, कदम कर दिया सारी कायनात के ऊपर रब्बुल आलमीन फर मेरी हुकूमत और मेरा फौदा है, तो अल्लाह की हुकूमत का उसे है हमें अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी हुकूमत की कोई इब्तिदा नहीं और कब तक ये रहेगी, फरमाया अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी कोई इंतहा नहीं, फिर फरमाया कि नहीं सब किस लिखी शही उस रब العالمین की कोई मिसल मिसाल नहीं है, वो बेमिसाल है, वो बेऐब है, वो अहद और समद जात है, वो लम यलिद व लम यूलद है, नजना व नजना किया व लम यकुल लहू कुफुवन अहद, पर मैं उस रब العالمین को कोई हमसर नहीं, उसको कोई साथी नहीं, उसको कोई मुशीर नहीं, उसको कोई संगी नहीं, उसको कोई मशवरा देने वाला नहीं, वो हर ऐब से पाक, हर ऐब से पाक, तन्हे तन्हा खालिक एक जात है, एक जात है, अल्लाहु अहद अल्लाहु अहद अल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, अल्लाहु समद और अल्लाह बेनियाद है, और अल्लाह बेनियाद है, और सारी कुदरतों का मालिक है, और सारी बारियत का मालिक है, वो रब्बुल आलमीन किस फरमा सारी कायनात के ऊपर कब्जा और उसका कंट्रोल है, तो दुनिया को किस लिए बनाया, तो ये रब्बुल आलमीन ने इसलिए बनाया कि फरमाया यहाँ मैं जो है अपना खलीफा इंसान को भेज रहा हूँ, और फरमाया कि मैं इसे यहाँ भेजूंगा, और इसे अगर इसका मकसद क्या होगा, इसकी मकसद जो होगा वो ये होगा कि इसकी इसको भेजने का मकसद जो है रब्बुल आलमीन की रज़ा होगी, कि उसको राजी करना इसका मकसद होगा, दुनिया में नहीं लगना इसका मकसद, दुनिया में लगना मकसद नहीं होगा, दुनिया के कामों में लगना इसका मकसद नहीं होगा, और जो है वापस रहना इसका मकसद नहीं होगा, उस रब्बुल आलमीन को भूल के करना इसका मकसद नहीं होगा, और दुनिया को अपना महबूद और प्रत्यक्ष और अपनी ख्वाहिशात को अपना महबूद और प्रत्यक्ष बना के चलना इसका मकसद नहीं होगा, मकसद फरमाया ये होगा कि मेरी रजा होगी, फरमाया अगर मेरी रजा के ऊपर चलेगा तो कामयाब होगा, फरमाया एक दिन हमने मुकर्रर किया है इन्ना यौमल फसल काना मीकाता, एक दिन फैसले का मुकर्रर है, फरमाया वहां जो है हम फैसला फरमाएंगे, और वहां फैसला होगा रब्बुल आलमीन की अदालत लगेगी, और अल्लाह अपनी अदालत में फैसला फरमाएंगे, तो जिसका फैसला जो है वो अच्छा हुआ फरमाया उसे हुक्म किया जाएगा कि जाओ जन्नत में, और जिसके जिसका फैसला गलत हुआ उसके अमल की वजह से, क्योंकि सब कुछ वहां हाजिर होगा, अल्लाह पाक फरमाएंगे वहां आखिरत में छोटी छोटी न छोटे छोटा अमल छोटा न बड़ा अमल छोटा हुआ है, कोई भी नहीं चीज रही, सारे का सारा इसमें जमा है, लिखा हुआ है फरमाया किरामन कातिबीन يعلمون ما تفعلون, किरामन कातिबीन बैठे हुए हैं जो लिख रहे हैं, तेरे मुंह से जो अल्फाज निकल रहा है, मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, फरमाया कि तेरी जुबान से अल्फाज निकलता है और दो निगरान तैयार बैठे हुए हैं जो फौरन लिख लेते हैं, जो तो अमल करता है फौरन तेरे अमाल नामे में लिख दिया जाता है, अच्छा अमल करता है अमाल नामे में लिख दिया जाता है, और अगर बुरा करता है तो अमाल नामे में फरमाया लिख दिया जाता है, जिस तरह तो अमल करेगा तेरा अमल वो लिख के महफूज किया जाएगा, फरमाया वो महफूज किया जाएगा, किरामन कातिबीन तैयार बैठे हुए हैं, तेरे जो खास काम कर रहे हैं, जो तू अमल कर रहा है उसको लिखा जा रहा है, गलत सुन रहा है सही सुन रहा है उसको लिखा जा रहा है, गलत देख रहा है सही देख रहा है उसको लिखा जा रहा है, गलत बोल रहा है सही बोल रहा है उसको लिखा जा रहा है, तेरा दिमाग गलत सोच रहा है उसको लिखा जा रहा है, तेरे दिल के अंदर गलत ख्यालात हैं, और फरमाया तो गलत सोचता है तो बुराई के फिर बुराई जो करता है, तेरे हर हर अमल को फिर रब्बुल आलमीन लिख के महफूज फरमा रहे हैं, तो जब आखिरत का दिन होगा तो रब्बुल आलमीन के सामने पेशी होगी, तो वहां अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि अल यौम नख्तिमु, आज के दिन हम मुहर लगा देंगे, मुहर लगा देंगे, ताले लगा देंगे, आला अफवाहिहिम उनके मुंह के ऊपर, व तुकल्लिमुना अयदीहिम और हमसे कलाम करेंगे हाथ उनके, व तशहदु और गवाही देंगे अर्जुलुहुम पांव के, बिमा कानु यक्सिबून, सब तो सिर के जो काम करते रहे, अल्लाह पाक फरमा रहे हैं तेरे हाथ बोलेंगे तेरे पांव बोलेंगे और गवाही देंगे कि अल्लाह यहाँ किस जो है ये रास्ते के ऊपर चलाता रहा, और हाथ कहेंगे अल्लाह ये कौन से हमसे काम करवाता रहा, जुबान को ताला लगा दिया जाएगा, अल यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम
रब العالمین کی ذات فرمائے گی آج تیری زبان کو تالا لگے گا, آج تیرے عذاب بنیں گے, آج تیرے ہاتھ بنیں گے, آج تیرے پاؤں بنیں گے کہ تو دنیا میں کیا کرتا رہا. تو یہ کہے گا ہے افسوس ہے میں برباد ہو گیا, آج میری زبان بند ہو گئی ہے اور میرے ہاتھ میرے خلاف بول رہے ہیں اور میرے پاؤں میرے خلاف جو ہے گواہی دے رہے ہیں. تو یہ کہے گا تو ملامت کرے گا کہ تمہاری جو ہے پیر سے ہوتا ہے میں نے تمہیں جو ہے اللہ کی ناراضگی کے کاموں میں لگایا تھا, اوئے ہوئے آج تم میرے خلاف بول رہے ہو, آج تم میرے خلاف ہو گئے ہو, کہوں تم میرے خلاف ہو گئے ہو. تو اللہ پاک فرمائیں گے کہ تمہیں جو ہے ایسے گھومنے پھرنے کے لیے نہیں بھیجا تھا. افحسبتم اعلان فرما دے اس رب العالمین نے قیامت تک کے لیے کہ انما خلقناکم, کیا گمان کرتے ہو کہ پیدا کیا ہم نے تم کو عبثا بیکار, تم نے کیا سمجھ رکھا ہے کہ مر جائیں گے ختم ہو جائیں گے, تم کی پوچھے کو پوچھنے والا نہیں. تو آج یہاں جہاں کیا ہے کہ ہر آدمی یہی کہتا ہے کہ کون واپس آیا, تو پھر یہ نہیں کہ بندہ جو یہاں سے گیا اس کے لیے آخرت کا معاملہ شروع ہو گیا ہے. رب العالمین فرما رہے ہیں دنیا کی جو آنکھ بند ہوگی تو آخرت کی کھلے گی, تو سارے کے سارے منظر اس کے سامنے آ جائیں گے. تو پھر وہاں کہے گا کاش دنیا میں میں کچھ کر دیتا, یا زندگی قدم تو لکھیاتی. اسی لیے اللہ پاک قرآن پاک میں بار بار انسان کو تاکید فرما رہے ہیں کہ پھر وہ کہے گا یا لیتنی قدم تو لکھیاتی, اے اللہ مجھے جو ہے کاش مجھے ڈر میں جاتا اور میں کچھ اپنے لیے پیچھے چھوڑ کے آ جاتا, ہے افسوس میرا میں کچھ اپنے لیے آگے بھیج دیتا. تو فرمایا کہ وہ وہاں جب ہوگا تو وہاں پھر وہ کاش کاش کرے گا, افسوس کرے گا, ویلنا ویلنا ہے افسوس ہے افسوس ہے افسوس ہم نے کیا کیا اپنی جانوں کے اوپر. تو وہاں افسوس کے سوا اور کچھ نہیں ہوگا, فرمایا وہاں افسوس کے سوا کچھ نہیں ہوگا. پھر یہ بھی ہوگا افسوس کے اوپر کچھ نہیں کیا جائے گا, ایک سبحان اللہ کہنے کا اللہ موقع نہیں دے گا وہاں ایک سبحان اللہ کہنے کا. تو اسی لیے فرمایا کہ اولا نعمرکم, تو ان کا یہی ان کو اللہ پاک یہی جواب دیں گے جو کہیں گے کہ ہمیں ربنا اخرجنا نعمل صالحا اننا مؤمنون, اللہ ہمیں دوبارہ دنیا کے جہنم سے نکال, ہم عمل کریں گے نعمل صالحا غیر الذي كنا نعمل, وہ عمل کریں گے جو دنیا میں برے کرتے رہے وہ نہیں کریں گے, اب صحیح عمل کریں گے, اللہ ہمیں دنیا میں بھیج دو. تو اللہ پاک فرمائیں گے کہ اولم نعمرکم, کیا تمہیں ہم نے عمر نہیں دی تھی, ما یتذکر فیہ, جو نصیحت پکڑتے اس میں, من تذکر, کون ہے جو نصیحت پکڑے وہ جواب کو نذیر آیا ان کے پاس جانے والے میرے پیغمبر آئے. تو فرمایا کہ میں نے ساری حجتوں کو تمام کیا, تمہارے پاس انبیاء کو بھیجا, تمہارے پاس نیک لوگوں کو بھیجا, تمہارے پاس اولیاء والوں کو بھیجا, تو ہر لوگوں نے یہی دستک دی, تمہارے در تک دین کو پہنچایا, تمہارے گھروں تک پہنچایا, پھر تم نے نصیحت نہیں حاصل کی تھی. اولا نعمرکم, کیا ہم نے تمہیں دنیا میں عمر نہیں دی تھی, مار تذکر فیہ, اس میں نصیحت پکڑ دے, پر نصیحت پکڑتے آج تم کامیاب ہو جاتے. تو ان کا جو ہے جب وہ شرم کے مارے ان کے سر جھک جائیں گے, وجوہ یومئذ خاشعہ, فرمایا اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ ان کے سر جھک جائیں گے شرم کے مارے, عاملۃ ناصبہ, فرمایا ایسے ان کی شکل ہوگی, ایسے چہرے کہ جیسے ایک آدمی سارا دن بٹیالا کام کرے کرے شام کو اس کے چہرے کی رونق جاتی رہے, تو ایسے ان کے چہرے ہوں گے. ہاں عاملۃ ناصبہ, تو فرمایا اگر چھپ جائیں گے تو اسی لیے رب العالمین نے بھائیو دوستو اللہ نے موقع دیا ہے, فرمایا کہ یہ زندگی تمہارے لیے موقع ہے, اس کو قیمتی بناؤ, اس کو قیمتی بناؤ, اللہ نے بھی موقع دیا ہوا ہے, موقع دیا ہوا ہے کہ اس میں اگر اللہ کو راضی کر لو گے دنیا میں کامیابی ہوگی, دنیا میں کامیابی ہوگی اور آخرت میں بھی کامیابی ہوگی, اور اللہ کے سامنے جب پیش کیے جاؤ گے اللہ خوش ہوں گے کہ اگر اس کے حکم کے مطابق تم نے زندگی کو گزارا تو اللہ خوش ہوں گے, اللہ پھر خوش ہوں گے, اللہ رب العالمین کی طرف سے پھر جنت میں جانے کے اہل کر دیے جاؤ گے, جنت میں داخل کر دیے جاؤ گے. تو تھوڑی سی یہ تکلیفیں اللہ نے دی ہیں, تو فرمایا کہ اس کا صبر کے ساتھ جو ہے مقابلہ کرنا ہے, اللہ سے مانگنا ہے. تو جو ہے وقت اور حالات انبیاء کے اوپر آئے اور انہوں نے اپنے مشن کو نہیں چھوڑا اور اپنی عادات میں اپنے آپ کو لگایا, تو اللہ پاک فرما رہے ہیں اپنے پیارے پیغمبر نوح علیہ السلام کا واقعہ, انا ارسلنا نوحا الى قومه, فرمایا ہم نے نوح علیہ السلام کو بھیجا, ہم نے بھیجا نوحا, نوح کو الى قومه, ان کی قوم کی طرف ان اندر قوموں کا,
अपनी कौम को, इसीलिए उसे जाके मेरे लोगों पैगंबर जाओ अपनी कौम को डराओ, कौम सबका सो चुकी है, कौम शिर कर रही है, कौम रब العالمین के जो है वो काबरे में उन्होंने बुत बना लिए हैं, पांच बुजुर्ग थे उनकी कब्रों के ऊपर बुत रख के उन्हीं की पूजा पाठ शुरू कर दी। तो फरमाया नूह को भेजा उनकी कौम की तरफ, अन अंधिर कौम के जो डरो अपनी कौम को, मिन कबली अन यक्तियहुम के जो आए उनके बाद عذاب الیم دردناک عذاب, फरमाया अपनी कौम को डराओ अल्लाह से डराओ कि पहले इससे जो है उनके ऊपर अल्लाह का अज़ाब ना आ जाए, दर्दनाक अज़ाब ना आ जाए, मेरे पैगंबर जाओ अपनी कौम को डराओ। फरमाया नूह को मैंने भेजा, अल्लाह पाक फरमाया मैंने नबी बनाकर मैंने उसको भेजा। तो फिर नूह अलैहि सलाम फरमाने लगे कि قال يا قوم ऐ मेरी कौम इन्नी बेशक मैं लकुम तुम्हारे लिए नदीर मुबीन डराने वाला हूँ, कुल्ला मेरी कौम मैं अल्लाह की तरफ से नबी बनाकर भेजा गया हूँ और मैं तुम्हें डराने के लिए आया हूँ उस अल्लाह के आदाब से, उस अल्लाह के आदाब से डराने के लिए आया हूँ जिससे कोई नहीं बच सकता और जिससे ना कोई बचा और ना कोई बच के रहेगा, उसी अल्लाह के आदाब से तुम्हें डराने के लिए आया हूँ। छोड़ो इनकी परस्तिश, छोड़ो बुतों को, अल्लाह के माबूद उस माबूद बरहक को मानो, उसी की इबादत करो और उससे जो है अपने जो है सवाल और अपने जो है जो जरूरत है उसके सुपुर्द करो, उससे मांगो, उससे मांगो। तो कौन सरकश थी, बात नहीं सुना पैगंबर की, बात को नहीं सुना पैगंबर की, बात को नहीं सुना पैगंबर का मजाक बनाया, पैगंबर के साथ हंसते थे, नाऊद बिल्ला में दारी ये कहते थे कि अल्लाह ने तुझे गरीब को नबी बनाया है, क्या हमारे जो बड़े सरदार हैं इन सरदारों में से कोई नहीं बन सकता था, अल्लाह ने तुझे बनाया है। वो हंसते थे नूह अलैहि सलाम के ऊपर, अल्लाह का पैगंबर कौम को तबलीग करता था कि मेरी कौम उस रब العالمین की बात को मान लो कामयाब हो जाओगे, वो रब العالمین वो रब है जिसने तुम्हें इज्जत दी, जिसने तुम्हें माल दिया, जिसने तुम्हें औलाद दी, जिसने तुम्हें राहत दी, सुकून दिया, जिसने तुम्हें जो है तरह तरह की नियमतों से नवाजा, और जो तुम्हारे ऊपर हवा चलाता है, तुम्हारे ऊपर बारिश बरसाता है, तुम्हें पानी जैसी नियामत दी, तुम्हें हर नियमतों से नवाजा, उस रब العالمین की मान लो। और या कहो ऐ मेरी कौम, नूह अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि ऐ मेरी कौम इन्नी बेशक मैं लकुम तुम्हारे लिए नदीर मुबीन डराने वाला हूँ, उस रब से डरो, उसके अज़ाब से डरो, उसकी पकड़ से डरो। फरमाया क्या कहती कहो, इन्ना लनराका फी ज़लालिल मुबीन, नूह बेटा कहते थे कि इन्ना बेशक हम लनराका अलबत्ता देखते हैं तुझको नूह फी ज़लाल मुबीन बीच गुमराही खुली में, नाऊज़ बिल्लाह नो ये कौन सा दीन लेके आया है तू, हमें अपने बुतों से रोकता है, जो हमारे महबूद हैं हमें महबूब से रोकता है, जिसकी हमारे आबा अजदाद परस्तिश करते आए, जिसकी इबादत करते आए, क्या तू हमें उससे रोक रहा है, तू हमें क्यों रोक रहा है, हमारे आबा अजदाद भी इनकी परस्तिश करते आए। फरमाया रब العالمین ने तुम्हारे आबा अजदाद भी हलाक, तुम भी उनके पीछे चलोगे तुम भी हलाक हो जाओगे, वो कामयाब नहीं मरे और तुमने भी अभी यही जो है काम उठा रखा है कि उसके खिलाफ चल रहे हो, उस माबूद पर हक के खिलाफ बुत बना लिए हैं, तो फरमाया तुम भी नाकामी के रास्ते पे जा रहे हो। तो फरमाया या कौम ऐ मेरी कौम, ऐ मेरी कौम, ऐ मेरे रिश्तेदारो, ऐ मेरे अजीजो, तुम इन्नी बेशक मैं लकुम तुम्हारे लिए नदीर मुबीन डराने वाला हूँ, अल्लाह की तरफ से आ जाओ। वो कौम कहती थी हम तुझे गुमराह देखते हैं, नूह अलैहि सलाम ने फरमाया लैस सभी, अल्लाह का कुरान कहता है लैस सभी बलालतुम वलाकिन्नी रसूलुम मिन रब्बिल आलमीन, मेरे साथ कोई जलालत नहीं है, मैं पाक हूँ और मुझे उस अल्लाह ने जो तमाम जहानों का पालने वाला है उसने मुझे रसूल बनाकर भेजा है। फिर मिशन शुरू किया कौम की तरफ, कौम सरकश थी, बात नहीं मानती थी, शिर्क करती थी। फिर अल्लाह का पैगंबर قال يا قوم اعبدوا الله اي मेरी कौम उस अल्लाह की इबादत करो, उस अल्लाह की इबादत करो, उस अल्लाह से मांगो,
वो तुम्हारा हाल, उसके सिवा तुम्हारा कोई हाल नजरवा नहीं है, उसके सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं, उसके सिवा कोई बिगड़ी बनाने वाला नहीं, उसके सिवा कोई इज्जत देने वाला नहीं, उसके सिवा कोई जिद्दत देने वाला नहीं, उसके सिवा कोई जिंदगी देने वाला नहीं, उसके सिवा कोई मौत देने वाला नहीं, उसके सिवा कोई राहत देने वाला नहीं, उसके सिवा कोई सुकून देने वाला नहीं, उसके सिवा कोई रिज़्क़ देने वाला नहीं, उसके सिवा कोई जो है तुम्हें पानी देने वाला नहीं, हवा देने वाला नहीं, ये सुकून देने वाला नहीं और ताकत देने वाला नहीं। قال يا قوم اعبدوا الله اللہ کا پیغمبر فرما رہا ہے کہ میری قوم اس اللہ کی بات کو مان لو، اس کی عبادت کرو۔ یا قوم، اے میری قوم، اعبدوا الله، عبادت کرو اس اللہ کی، اس کی عبادت کرو۔ انی لکم نذیر مبین، میں تمہارے لیے ڈرانے کے لیے آیا ہوں اور تمہارے لیے اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ میں تمہاری خیر خواہی کروں اور تمہیں جہنم کے راستے سے ہٹا کے تمہیں جنت کے راستے کے اوپر لگاؤں، تمہیں نافرمانی والے راستے سے ہٹا کے تمہیں فرما برداری والے راستے میں لگاؤں، تمہیں اس بتوں کی پوجا سے ہٹا کے تمہیں اس معبود کی پوجا میں لگاؤں جو معبود برحق اللہ ہے، تمہیں اس جو ہے جو تم نے یہاں جو کارگردیاں کر رکھی ہیں، غیر کی پوجا کرتے ہو، تمہارے دل کے اندر جو غیر کی محبت بیٹھ گئی ہے، تو میں تو اسی لیے آیا ہوں کہ تمہارے دلوں سے غیر کی محبت کو نکال کے اس مالک اور ملک کی محبت تمہارے دل میں پیدا کروں۔ تو قوم نے بات نہیں مانا، تو اللہ کا قرآن کہتا ہے وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصْحَابِهِمْ فِي آذَانِهِمْ وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا۔ اللہ کا نبی پیغمبر فرما رہا ہے کہ اے اللہ جب میں اپنی قوم کو تبلیغ کرنے کے لیے جاتا تھا تاکہ تو ان کے گناہوں کو معاف کر دے، لتستغفر لهم، تاکہ تو ان کے گناہوں کو معاف کر دے، میں تیرا پیغام اپنی قوم کو سناتا تھا اور اللہ نے اس کو کہتا تھا کہ ان اپنی قوم کو کہ وہ اللہ خالق ہے، وہ اللہ مالک ہے، وہ اللہ رازق ہے، اس اللہ نے تمہیں بنایا ہے، اس اللہ نے تمہیں زندگی دی ہے، اس اللہ نے تمہیں عزت دی ہے، اس اللہ نے تمہیں مال دیا ہے، اللہ نے تمہیں اولاد دی ہے، تو اسی کی طرف جاؤ، اسی کی پرستش کرو۔ اللہ جب میں ان کو دعوت دیتا تھا وانی کلما دعوتهم لتغفر لهم تاکہ تم کو وقت دے، واستغفر ہاں ثيابهم فی آذانهم واستغفر ثيابهم، وہ جو ہے اپنے کانوں میں انگلیاں دے دیتی تھی قوم کہ نبی کی بات نہ سنو۔ اللہ کا پیغمبر فرما رہے ہیں کہ اللہ قوم انگلیوں میں ہے، کانوں میں انگلیاں دے دیتی ہے، تو اللہ فرما رہے ہیں اپنے کلام پاک میں میرا حبیب، تو اس سے پہلے میرا پیغمبر نو آیا، اس نے اپنی قوم کو دعوت دی تو قوم اس کی دعوت نہیں سنتی تھی، تو وہ جو ہے اپنی کانوں میں انگلیاں دے دیتے تھے، وستو سے اسی آبا ہوں، پھر وہ کیا کرتے، پھر منہ کے اوپر کپڑا ڈال دیتے تھے کہ پیغمبر کی نعوذ باللہ شکل نہ دیکھو، وستق بھروس تو اثر رو اور ڈٹ گئے، وستق بھروس تو گھارا اور فرمایا انہوں نے تکبر کیا، انہوں نے غرور کیا، تو اللہ نے ان کو مال دی، تو اللہ نے ان کو عزت دی، تو اللہ نے ان کو جو ہے راحت دی، سکون دیا، پیسہ دیا، تو وہ نعمتیں دی، اس نعمتوں میں اس رب العالمین کی ناشکری کے اوپر ڈٹ گئے اور انہوں نے تکبر کیا، غرور کیا اور پیغمبر کی بات کو انہوں نے نہیں مانا۔ اللہ پاک پر کو اپنا اللہ کا پیغمبر کہہ رہا ہے کہ رب انی دعوت قومی، اے اللہ میں نے اپنی قوم کو بلایا، ان کو میں نے دعوت دی، ان کو دین کی طرح بلایا، رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا، اے اللہ دل کو بھی میں نے تیرے جو ہے تیری معبودیت تیری ربوبیت کی، میں نے ان کو دل کو بھی تبلیغ کی، تیری توحید کو بیان فرمایا، جب میں دل کو جاتا تھا یہی کہتا تھا کہ لوگوں اس اللہ سے ہوتا ہے، اس اللہ کی غیر سے کچھ نہیں ہوتا، لوگوں وہ اللہ برحق ذات ہے اور یہ معبود باطل تمہارے کسی کام کے نہیں ہے، اس رب العالمین کی فرض کرو، وہ اللہ ساری ربوبیت کا مالک وہ ہے، ساری قدرتوں کا مالک وہ ہے۔ اللہ میں دل کو جاتا، میں یہی ان کو دعوت دیتا اور میں رات کو جاتا، پر میں پھر بھی ان کو یہی دعوت دیتا کہ لوگو اس اللہ کا حکم مان لو اور اس کے حکم کے مطابق زندگی کو گزارو۔ اللہ میں رات کو یہی ان کو دعوت دیتا، اللہ میں چھپے بھی ان کو دعوت دیتا، اللہ میں اعلانیہ بھی ان کو دعوت دیتا، فرمایا وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ
لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستغفروا استغفارا. और फिर वो अपनी मेरी आवाज नहीं सुनते थे, मैं उनको तेरे दीन की तबलीग करता था, वो कानों में उंगलियां डाल देते थे, मैं तेरी रबूबियत को बयान करता था, तेरी तौहीद का पैगाम अल्लाह उनको सुनाता था, वो मुझे देखते नहीं थे, कौम जो थी मुंह के ऊपर कपड़ा डाल देती थी मुझे देखती नहीं थी, अल्लाह मैं तेरे हुक्म को पहुंचाता रहा, मैंने दिन को भी बुलाया, अल्लाह मैंने रात को भी बुलाया, फलम यजिदहुम दुआई इल्ला फिरारा, अल्लाह मेरी किसी ने बात नहीं सुनी, सारे फरार हो गए, तो मैंने फिर अपनी कौम को कहा कि फकुल तस्तगफिरो, ऐ मेरी कौम उस रब العالمین से बख्शे तलब करो, फकुल तस्तगफिरो, मैंने कहा बख्शे तलब करो अल्लाह से, इन्नहु कान गफ्फारा, वो जात जो है बड़ी खूब मगफरत करने वाली और माफ करने वाली जात है, अल्लाह मैं उनका ताल्लुक तेरे साथ जोड़ता रहा, अल्लाह मैं उनको दीन की तबलीग करता रहा, लेकिन किसी ने मेरी बात नहीं सुनी, रब العالمین ने फिर फरमाया कि नो ऐसा करो कि अब कश्ती को तैयार करो, अनिस्नाइल फुल्क भी आयुनिना, कश्ती बनाओ भी आयुनिना हमारी निगरानी के साथ, वहीना फरमाया फैजा जा आमरोना वफारत तन्नूर, फरमाया कि तुम जो है मेरी निगरानी में कश्ती को तैयार करो, जब नूह पैगंबर अल्लाह का पाक पैगंबर कश्ती को बना रहा है, फरमाया कि कौम जब वहां से गुजरती है तो कौम हंसती है, कौम जो है हंसती है पैगंबर के ऊपर कि नूह ये क्या कर रहे हो, यहाँ तो रेत है, यहाँ पानी पीने के लिए नहीं मिलता और तुम यहाँ कश्ती बना रहे हो, लेकिन उनको पता नहीं पैगंबर को अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ है और उनके लिए यही बर्बादी का सामान बन रहा है, कौम हंसती थी पैगंबर के ऊपर हंसती थी, पैगंबर अल्लाह का गरीब पैगंबर, अल्लाह का बुरगदीदा पैगंबर नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बना रहे हैं, कौम का मजाक उड़ा रही है, कौमों के ऊपर हंस रही है, कह रही है कि ये कहाँ से कैसे बना रहे हो कश्ती, यहाँ कश्ती कैसे चलेगी, तो नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आज तुम मेरे ऊपर हंस रहे हो, एक मौका ऐसा आएगा, एक दिन ऐसा आएगा कि तुम सारे रोओगे, तुम सारे बर्बाद हो जाओगे और हम जो है हंसेंगे तुम्हारे ऊपर, आज तुम हंस रहे हो, कौम कहती थी ये कैसे कश्ती चलेगी, ये कश्ती कैसे जो है यहाँ से चलेगी, तो क्या किया कौम ने कि फरमाया कि उस कश्ती के अंदर उन्होंने वाकयात में लिखा है कि पेशाब करना शुरू कर दिया, पखाना शुरू कर दिया और सारी कश्ती को खराब कर रख के रख दिया, तो अल्लाह पाक का पैगंबर अल्लाह की तरफ हाथ उठाता है कि अल्लाह मैंने ये तो कश्ती बनाई थी, मैंने तेरे हुक्म की पासदारी की और कश्ती को मैंने बना लिया, अल्लाह इस कौम ने इस जाहिल कौम ने अल्लाह तेरी जो तूने कश्ती मुझसे बनवाई है उसके अंदर इन्होंने पेशाब कर दिया है, अल्लाह बखाना कर दिया है, सारी कश्ती को अल्लाह खत्म कर दिया है, इन्होंने नापाक करके रख दिया है, अल्लाह पाक ने फरमाया नूह तो परेशान ना हो, मैं रब्बुल आलमीन का हूं, सारी कायनात को मैंने अपनी कुदरत से बनाया है, सारी कायनात को मैंने अपनी ताकत से बनाया है, तो ये क्या है, तो मैंने बड़ी बड़ी कौमों को बदल कर रख दिया, नूह ये जो इन्होंने तेरी कश्ती को खराब किया है और अब अगर मैं इनके मुंह से ये कश्ती साफ ना करूं तो मेरी रबूबियत क्या हुई, मैं अल्लाह क्या हुआ, मैं रब हूँ, मैं मालिक हूँ, अब इनके मुंह से इनकी जबान से तेरी कश्ती को साफ करवाऊंगा, तो ऐसा हुआ कि एक आदमी आया और वहां आके उसने जो है पेशाब किया जैसे वो पेशाब करते थे पखाना करते थे, वो आए एक आदमी आया हस्ब मामूल और वो वहां अल्लाह पाक ने ऐसा किया कि सारी कौम के अंदर खारिश की बीमारी को फैल दिया, सारी कौम को खुजली हो गई, सबको खारिश हो गई, खारिश के मरीज बन गए, तो एक आदमी आया तो उसने जैसे वो कश्ती के में जो है पेशाब करते पखाना करते थे अपने और वो आया तो उसने पेशाब किया और वो वहां से गिरा तो वो गंदगी जो वहां पड़ी हुई थी तो वो उसको लग गई तो उसका वो मर्ज ठीक हो गया और उसकी खारिश ठीक हो गई, तो जब वह वापस किया तो उसने कहा कौन ये जो है तुम सारे खुजली के मरीज बन गए हो, तुम सारे खारिश के मरीज बन गए हो, तुम्हें कोई दवा असर नहीं कर रही, आज मैं एक ऐसी दवा ढूंढ के आया हूँ, आज मैं ऐसी दवा ढूंढ के आया हूँ जो तुम्हारी इस कश्ती के अंदर मौजूद है, तो कौन ने कहा जल्दी बताओ कि हमें जो है वो दवा बताओ कि वो दवा क्या है ताकि हमारी खुजली हमसे दूर हो जाए, हमारी खारिश हमसे दूर हो जाए, हम बड़े परेशान हैं, हम खुजली कर करके थक गए हैं, अभी हमें इससे नजात दिलाई जाए, तो कौन उसने कहा जाओ कश्ती में जाओ वहां जो वहां पे गोबर पड़ा हुआ है वहां जो पखाना पड़ा हुआ है तो
तो वह उसको लगा हुआ अपने ऊपर, तो तुम्हारी खारिश ठीक हो जाएगी। तो मुझे लगा मेरी भी ठीक हो गई, तो सारी कौम आई, उसने होंठ लगाए और मुंह से चाटा और उसको साफ किया, हाथों से साफ किया और सारा उन्होंने अपने जिस्म के ऊपर मल लिया और उनकी खारिश ठीक हो गई। रब्बुल आलमीन ने फरमाया नूह मैं हूं अल्लाह, तो इनके मुंह से तेरी कश्ती को मैंने साफ करवाया है। तो सारी कश्ती उन्होंने साफ करके रख दी और नूह अलैहि सलाम की कश्ती साफ हो गई। अल्लाह पाक ने फरमाया कि नूह मैं और हूं, देख मैंने अपनी इनके मुंह से तेरी कश्ती को साफ करवाया है, जैसे इन्होंने खराब किया वैसे मैंने साफ करवाया इनसे, और तेरी कश्ती अब साफ हो गई है। हाँ अल्लाह अब क्या हुक्म है? हुक्म फरमाया रब्बुल आलमीन ने, जो तेरे मानने वाले हैं, जो तुझे नबी मानते हैं, नबी बरहक मानते हैं, तेरा कलमा पढ़ते हैं और वो अल्लाह मानते हैं, तो उनको जो है कश्ती में बिठा लिया जाए और उनके जोड़े जो है कश्ती में बिठा लिए जाए और जानवरों का एक जोड़ा जो है जानवरों के वो भी कश्ती में बिठा लिए जाए, तो उनके ऊपर जगह थी तो जानवरों को भी बिठा लिया गया। और फिर जो है ये जो फर्माबरदार लोग थे नूह अलैहिस्सलाम ने उनको कश्ती में बिठाया, फिर फरमाया कि जिसने अल्लाह की तौहीद को कबूल करना है, जिसने अल्लाह के को कबूल करना है वो अल्लाह से तौबा कर ले और कश्ती में सवार हो जाए तो वो नजात पा जाएगा और उसकी आखिरत बन जाएगी। तो कौम जो है जिद्दिल कौम थी, वो नबी की बात नहीं मानती थी। हदीस जो है किताबों में आया है कि वाकियात मिल के 80-82 के करीब मुसलमान हुए, बाकी सारे काफिर, और वो जो मुसलमान थे वो कश्ती के अंदर बैठ गए। तो कश्ती में जब बैठ गए तो फिर वहाँ अल्लाह का जो है हुक्म हुआ, जमीन से एक तंदूर में से पानी का चश्मा निकला और वो पानी उबला और तंदूर में से आग के तंदूर में से नीचे से पानी निकला और ऊपर से आई बारिश, नीचे से पानी, ऊपर से बारिश, बारिश का तूफान। अब कश्ती जो है मानने वाले अंदर बैठ गए हैं, नूह अलैहिस्सलाम अंदर हैं, फिर आपका बेटा और बीवी भी ईमान नहीं लाई, नूह अलैहिस्सलाम का बेटा भी ईमान नहीं लाया किनान, फिर वो अल्लाह का अजाब शुरू हो रहा था। और फिर फरमाया कि वो कश्ती जो है ऊपर जा रही थी, नीचे से पानी, ऊपर से बारिश, और फिर आपका बेटा किनान, तो उसको बुला रहे हैं कि या बुनैया इल्का माना, ऐ मेरा बेटा तू यहाँ कश्ती में मेरे साथ सवार हो जा। नूह पाक फरमा रहे हैं ऐ मेरा या बुनैया, ऐ मेरा प्यारा बेटा, ऐ मेरा प्यारा बेटा किनान, इल्का माना तो हमारे साथ कश्ती में सवार हो जा, तो हमारे साथ कश्ती में सवार हो जा बेटा, अंदर आ जा बच जाएगा। तो उसने कहा वाला सहाबी इला जबल यासिमुनी मिनल मा, ऐ अब्बा जान मैं तो पहाड़ के ऊपर चढ़ जाऊंगा, मैं तो बुलंदी के ऊपर चढ़ जाऊंगा, मैं तो पानी से बच जाऊंगा। तो रब्बुल आलमीन के पैगंबर नूह ने फरमाया कि قال لا عاصم اليوم, आज कोई बचाने वाला नहीं है, قال لا عاصم اليوم, आज कोई बचाने वाला नहीं है। जब अल्लाह का अज़ाब आता है तो कोई उससे नहीं बच पाता, तू नहीं बच पाएगा, ये तू जहरी असबाब जो कर रहा है नहीं बच पाएगा। तो रब्बुल आलमीन का ऐलान हो चुका है कि जो कश्ती में सवार होगा उसको नजात दी जाएगी, जो यहाँ नहीं बैठेगा वो हलाक हो जाएगा। मेरा बेटा या भुनैया, ऐ मेरा प्यारा बेटा, इल्का माना हमारे साथ सवार हो जा। औलाद जो है माँ बाप को प्यारी होती है, नूह अलैहिस्सलाम का बच्चा है, नूह को जो है उसका जो है मेरा बेटा है, नूह के दिल को तकलीफ हुई अब ये अंदर क्यों नहीं आ रहा, ये दाखिल क्यों नहीं हो रहा, मेरा बेटा बहर क्यों है, तो ये नहीं बच पाएगा अल्लाह से अदाब से। कहा या बुनैया, ऐ मेरे बेटा, इल्का माना हमारे साथ सवार हो जा। तो बेटे ने आगे से जवाब दिया قال لا عاصم اليوم, कहा कहा قال سآوي الى جبل يعصمني من الماء, ऐ मेरे बजान मैं तो पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा, ये पानी मुझे क्या कहेगा। फरमाया قال لا عاصم اليوم, आज कोई नहीं बचा सकता, आज कोई नहीं बच सकता, الا ما رحم ربي, मगर वो बचेगा जिसके ऊपर उस रब्बुल आलमीन ने रहम फरमाया। तो किनान नहीं बैठा, किनान आगे चलता गया, पानी ऊपर उठता गया, ऊपर जो है बारिश है, नीचे से पानी का तूफान है, ऊपर पानी नीचे पानी, कश्ती ऊपर जा रही है, किसान भाग रहा है कि मैं जो है अब चल रहा हूँ पहाड़ के ऊपर, पहाड़ के ऊपर। तो रब्बुल तो अल्लाह के पैगंबर ने नूह अलैहि सलाम ने हाथ उठाए कि अल्लाह ये मेरी आल है, ये मेरी औलाद है, अल्लाह तूने कहा कि तेरी औलाद को इस अज़ाब से बचाऊंगा, अल्लाह ये मेरा बेटा मेरे सामने जाता है, या अल्लाह इसे बचा ले, ये मेरी बात नहीं मान रहा। तो अल्लाह पाक की तरफ से हुक्म हुआ कि लैसा मिन अहलिक, ऐ मेरे पैगंबर, या नूह लैसा मिन अहलिक,
मेरे पैगंबर, ये तेरी अहल अस्पताल से खारिज कर दिया गया है, ये तेरा बेटा नहीं है, ये तेरी आज से खारिज कर दिया गया, इसने तेरे मिशन का इनकार किया, इसने तेरे नबी होने का इनकार किया, इसने मुझे रब होने का इनकार किया। ऐ मेरे पैगंबर, इसने तेरा इनकार किया है, क्यों तेरा बेटा जो है, क्यों नहीं तेरा, अगर बेटा भी है लेकिन इसने तेरा इनकार कर दिया है, इसने तेरी तबलीग का इनकार किया है। तो फरमाया कि लई समी नहाली, ये तेरी अहल से खारिज कर दिया गया है नूह, लई समी नहाली, अब तेरी ये नस्ल में नहीं रहा, अब तेरी नस्ल से खारिज कर दिया गया है, मैंने इसको तेरी नस्ल से निकाल दिया है नूह। फिर अब इसके लिए दुआ ना करना, अपने पैगंबर को गुरमा रहे हैं कि नूह इसके लिए फिर दुआ ना करना, अब इसे जो है छोड़ दो, तो तेरी नस्ल जब मैंने इसको खारिज कर दिया। अब पैगंबर देख रहा है अपने बेटे को कि मेरा बच्चा जो है मेरे सामने अब अजाब में आ रहा है, तो फरमाया फरमाया कि वहाल बैनहुम الموت فكان من المغرقين। उस रब العالمین की जात ने बाप और बेटे के दरमियान एक जो है ये मौज को उठाया, पानी की मौज को उठाया, वह दोनों के दरमियान हैल हुई, पर्दा हुआ, फकान मिन المغرقين, और किनान बाप के सामने गर्क हो गया, किनान बाप के सामने गर्क हो गया, और अल्लाह ने उनको नजात दी जो सब बरहार अमीर के हुक्म के ऊपर चले, जो उसकी मान के चले, जो उसके पैगंबर के मिशन को उन्होंने जो है कबूल किया, अल्लाह ने उनको जो है नजात दी। बाकी जो है अल्लाह से किसी की रिश्तेदारी नहीं है, तो जितने लोग आज तक कामयाब हुए, ये वाकया बयान करने का मकसद यही है कि आज लोग जो है इसी आग में ना रहे कि वह अल्लाह से हमारी कोई रिश्तेदारी है तो अल्लाह जो है ऐसे हमें जन्नत में जाके पहुंचा देंगे, नहीं, बस अल्लाह के हुक्म के ऊपर जो चलेगा अल्लाह उसे कामयाब फरमाएंगे, जो उसके हुक्म का इनकारी होगा अल्लाह उसे नाकाम फरमा देंगे। अब पैगंबर जो 950 बरस मौलवी इस्लाम ने तबलीग फरमाई और 950 बरस उन्होंने पत्थर खाए अल्लाह की तबलीग के लिए, फरमाया नूह अलैहि सलाम जब अल्लाह की दावत देने के लिए जाते थे कौम पहले से तैयार होती थी, उनको पता था ये दिन का टाइम इस वक्त पैगंबर ने आना है, नबी ने आना है, तो पहले पत्थर इकट्ठे करके बैठ जाते थे। जब अल्लाह का पैगंबर आता था तो वो कहता था कि ऐ मेरी कौम, रब्बुल आलमीन को मानो, रब्बुल आलमीन तुम्हारा खालिक है, तुम्हारा मालिक है, तो कौम पत्थर उठाती और मारती पैगंबर को, और वो पैगंबर को बदले में पत्थर मारते थे। कौम अब नबी जो है कौम का फिक्र कर रहा है और कौम जो है बदले में उस पैगंबर को पत्थर मार रही है, तो अल्लाह का नबी रसूल ईमान हो जाता था, और दिल को भी लो, रात को भी लो, हर वक्त वो लोग ईमान है और उसको पत्थर लग रहे हैं अल्लाह के पैगंबर को, लेकिन अल्लाह की तबलीग उन्होंने जारी रखी। 950 बरस उन्होंने तबलीग फरमाई, फिर अल्लाह का पैगंबर, जब अल्लाह ने ये नहीं कहा चलो ठीक है मेरे पैगंबर ने मेरी तारीफ के लिए 950 बरस का पत्थर कहे हैं जिसका लिहाजा इसके किनान बेटे को बचा लिया जाए, तो अल्लाह पाक ने फरमाया नहीं, ये मेरा कानून नहीं है, ये मेरा कानून नहीं है कि जो मेरा हुक्म नहीं मानेगा मेरे हुक्म का इनकारी होगा। फरमाया हम उसी को क्यों, वो नबी का बेटा क्यों ना हो, वो किसी बुजुर्ग का बेटा क्यों ना हो, वो किसी जो है मुजद्दद का बेटा क्यों ना हो, वो किसी नेक बुजुर्ग का बेटा क्यों ना हो, कि अगर वो दीन के ऊपर नहीं चल रहा, अल्लाह के हुक्म को पूरा नहीं कर रहा, तो अल्लाह पाक फरमा रहे हैं उसे भी इसी तरह हलाक करेंगे, इसी तरह जिस तरह हमने लू के बेटे की नाम उसके बाप के सामने हलाक कर दिया। इसीलिए फरमाया कि लोगों तुम उस रब्बुल आलमीन की जो है परस्तिश करो, उसके हुक्म के मुताबिक जिंदगी गुजारो, और उस अल्लाह के हुक्म के साथ जो है अपने आप को चलाओ, और अल्लाह से हर अमल में ये देखो जो भी काम हो रहा है इसमें अल्लाह का क्या हुक्म है, और उसके जो है मोहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तरीका है, उसके पैगंबर पाक का क्या तरीका है, तो उसके मुताबिक जिंदगी को गुजारना है, और अल्लाह ने जिंदगी अल्लाह की अमानत है, तो अल्लाह ने इसीलिए दिया है अपनी बंदगी के लिए कि मेरी बंदगी में इसको कपाओ, मेरी बंदगी के अंदर इसको लगाओ, और मेरा ये हक तेरा ये तेरे जिंदा रहने का हक भी ये है कि तू मेरे सामने सजदे में पड़ा रहे और मेरी इबादत में मशगूल रहे और जो है मेरे अखलाक की खिदमत करता रहे और मेरे लोगों के मुताबिक जिंदगी को गुजारता रहे और जो है इन अखलाक अपने जो है अखलाक को पेश करता रहे। आपने फरमाया कि आज देखो हमारे अखलाक कहाँ चले गए, खत्म हो गए, आज खत्म हो गए, कोई अखलाक रहे ही नहीं, और अखलाक की आम हो गई है। तो आपने फरमाया कि अकमल मुमिनीन ईमान अहसन हो खुलक, फरमाया कि बेहतरीन जो है मोमिन वो है जिसके अखलाक अच्छे हैं। मा मिन शयइन अफ़ज़लु फ़ी मीज़ानिल मुमिन यौमल क़ियामति मिन हुस्नि ख़ुल्क़िन, आपने फरमाया कि आखिरत वाले दिन
आखिरत वाले दिन जो है मोमिन का जो बदली अमाल होगा कोई चीज बदली नहीं होगी, एक बदली अमाल होगा बिन हुसूल खुलुकिन, उसके जो अच्छे अखलाक होंगे उसके वजन को भारी कर देंगे। और आपने फरमाया इनके अखलाक बुलंद होंगे, इनके अखलाक बुलंद होंगे और जो है जो बोल और कीने से पाक होंगे, अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करते होंगे और अपने दिल को पाक रखा होगा और अपने दिल को किसी को जो है अपने दिल के अंदर बुराई नहीं डाली होगी और माफ करने वाले होंगे, दरगुजर करने वाले होंगे। तो अल्लाह पाक के हबीब ने फरमाया कि वो जन्नत अल-फिरदौस में दाखिल अल्लाह पाक को फरमाएगा और फिर फरमाया कि इन्नमा युफ़स्सिलून अजरहुम बिगैरि हिसाब, फरमाया कि अगर कोई तकलीफ आ जाए, वजह से हालात आ जाए तो अल्लाह के आगे अपने आप को सुपुर्द किया जाए, बस अल्लाह से मांगा जाए, दोहर का नमाज पढ़ के सलातुल हाजात पढ़ के उस अल्लाह से मांगा जाए और अपनी तकलीफ को उसके सामने रखा जाए, अल्लाह मुझे ये तकलीफ हुई, अल्लाह मुझे मेरी ये जरूरत है तो अपने गैब से पूरी फरमा, अल्लाह ये मेरी जरूरत है तो अपने गैब से पूरी फरमा। सहाबा किराम का यही मामूल, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही मामूल कि जब भी मशक्कत पेश आती, जब भी किसी चीज की जरूरत होती तो फौरन जो है मुसल्ला बिछा दिया जाता और अल्लाह के आगे जो है सीधा रुजू हो जाते और अल्लाह से मांगते तो अल्लाह पाक उनके काम कर देते थे, अल्लाह के ऊपर उनका यकीन था, पुख्ता यकीन था उनके अंदर पुख्ता यकीन था। और मैं कि वो अल्लाह के मानने वाले थे, उनके दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत थी। फरमाया कि एक वाकया आता है कि सहाबी के घर में आटा नहीं है, खाने के लिए आटा नहीं, तो सहाबी कहते हैं अपनी बीवी को कि तू भी नमाज पढ़, मैं भी जाता हूँ नमाज पढ़ने के लिए और तू भी यहाँ अल्लाह से मांग और मैं भी अल्लाह के घर में अल्लाह से मांगता हूँ, अल्लाह पाक बंदोबस्त फरमाएंगे। तो वो अल्लाह वाली ने मुसल्ला बिछाया और अल्लाह के आगे सजदा रेज हो गई और नफल पढ़े, अल्लाह से दुआ की, उधर अल्लाह वाले ने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह ने उनकी दुआ को मंजूर फरमाया। जब मुसल्ले से उठी है तो क्या देखती है कि जो घर के अंदर चक्की है वो खुद ब खुद चल रही है, कोई उसका चलाने वाला नहीं है, खुद ब खुद चल रही है और उसमें से आटा निकल रहा है। उनको ऐसा पुख्ता ईमान था कि वो अल्लाह से, उनका इतना बहुत ईमान था अल्लाह से मांगते तो उनसे, उन्हें पता था कि यहाँ से जो मिलेगा और कहीं से नहीं मिलेगा, वो अल्लाह से मांग रहे हैं, बीवी अल्लाह से मांग रही है, खामद मस्जिद में अल्लाह से मांग रहा है। तो अल्लाह पाक ने चक्की को चला लिया जिसके अंदर कुछ भी नहीं था, खुद बहुत चल रही है चक्की, कोई दाना नहीं। तो अल्लाह वाली उठी, देखा कि आटा निकल रहा है, सारे घर के बर्तन वहां रखे, वो भर लिए। तो जब अल्लाह वाला आया तो उसने देखा ये मामला, तो कहा ये कैसे चल रही है और ये कैसे आटा आ रहा है, वो हैरान हुआ और उसने सारे बर्तन कहा अल्लाह वाली ने कि मैंने तो सारे बर्तन भी भर दिए हैं यहाँ आटे से, तो अल्लाह ने आटा दे दिया, कैसे कहाँ से आ रहा है। फिर उसने कहा कि उसने कोल उठाया चक्की का, जब उसको उठाया तो चक्की बंद हो गई। फिर अगले दिन यही वाक्य जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकारे मदीना तो उनके पास पेश किया गया, बताया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ यह मामला हुआ और अल्लाह पाक ने चक्की को जला दिया बगैर असबाब के, कोई दाने नहीं, आटा निकल रहा है। तो आपने फिर कहा या रसूलुल्लाह मैंने चक्की के कोड़ को उठाया वो बंद हो गई। तो आपने फरमाया अल्लाह के बंदे अगर तू उस कोड़ को ना उठाता चक्की के तो ये चक्की चलती रहती और कभी बंद ना होती और इससे आटा निकलता रहता, ऐसे उनके मजबूत ईमान थे। तो अल्लाह अल्लाह शानु को उन्होंने राजी किया हर अमल में। फिर फरमाया कि अल्लाह पाक ने हुक्म फरमाया कि रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, मैं सहाबा तुमसे राजी हो गया, तुम भी मुझसे राजी हो जाओ। अल्लाह तुमसे राजी हुआ। जिन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है, फिर उसके ऊपर बके रहे, तनज़्ज़ल अलैहिम अल मलाइका, जब उनका आखिरी वक्त होता है तो फरिश्ते आते हैं, अल्लाह तो खौफ हो जाता है उनको, कहते हैं खौफ ना खाओ, गमगीन ना हो, वाव शुरू, और उनको खुशखबरी देते हैं बिल जन्नत अल्लती कुंतुम तुअदून, वो जन्नत का जिसका वादा किया गया, खुशखबरी देते हैं जिस जन्नत का वादा किया गया। क्या कहते हैं कि नहनु औलियाउकुम फिल हयात अद-दुनिया व फिल आखिरा, कि हम तुम्हारे दुनिया और आखिरत के दोस्त हैं, जो को तुम्हारी नफ्सें, जो को तुम्हारी जानें जन्नत में चाहेंगी,
वो तुम्हें मिलेगा। और पूछिया मा तदउर, और जो कुछ तुम मांगोगे वो भी तुम्हें मिलेगा। नुज़ुल अपने गफूर रहीम, और ये मेहमान नवाजी होगी उस रब العالمین की तरफ से। तो इन الذين आमनوا, ये सब लोग जो ईमान लाए और अमल सालिहात और नेक अमल किए, कानत लहुम, होगी उनके लिए जन्नतुल फिरदौस नुज़ुला, जन्नतुल फिरदौस में उनके लिए अल्लाह पाक मेहमान नवाजी फरमाएंगे। ये कौन लोग हैं जिन्होंने उस रब العالمین को राजी कर रखा है, और ऐसे लोगों से अल्लाह खुश हैं, और ऐसे लोगों से अल्लाह खुश होंगे, और अल्लाह की रजा का सबब बनेंगे यही लोग जो उस रब العالمین को राजी करते हैं, जो ना हालात को देखते हैं, ना गर्मी को देखते हैं, ना सर्दी को देखते हैं, उस मालिक को राजी करने की कोशिश में लगे हुए हैं, कोशिश में लगे हुए हैं। तो अल्लाह पाक हमको वो इनाम अता फरमाएंगे जो दुनिया की आंख नहीं देख सकती है। दुनिया में इंसान को अल्लाह ने इतनी ताकत नहीं दी है कि वो जन्नत की नियमतों को देख सके, पर मैं इसके लिए हम तुम्हें और जवानी देंगे, इसके लिए हम तुम्हें और रगत देंगे, वो जलवे दिखाने के लिए तेरा और भूख होगा, तेरी और ताकत होगी। फरमाया कि दुनिया को मकसद बना के न चलना, मन कान यरीदु हरसल आखिरा नजीद लहू फी हरसी। फरमाया रब्बुल आलमीन ने जो आखिरत की खेती का तालिब होगा, हम उसकी खेती में तरक्की लेंगे। मन कान यरीदु हरसल दुनिया, तो दुनिया की खेती का तालिब होगा।